यहाँ पर पढ़ाई करेंगे कंपनी आपका तैयार करता है हड्डी और नस का दर्द जो बोलते हैं दर्द होता है, में दर्द होता है, सीना का दर्द होता है, छाती का दर्द होता है, गेठिया का दर्द, साइटिका का दर्द या पैर में कनकनी होता है, कमर का दर्द से उठ जाता है, बैठ नहीं सकता है, लाठी डंडा पकड़ के चलता है, उठने बैठने से परेशान है, काम धंधा करने नहीं सकता है, खेत बाड़ी में काम करने से परेशान है। ये दवा को सुबह शाम मालिश कर दो, जब आपका कमर घुटना हाथ पैर पीठ का दर्द को निकाल के बाहर कर देता है या घर पर। ये दवा को हड्डी नस का दर्द में रात के समय मालिश करो, हाथ को गर्म करके सेक लो और सुबह को मालिश करके छोड़ दो। ये हड्डी और नस का दर्द को हटाएगी। दवा हड्डी नस का दर्द से बच गया तो ये देखो ये 5 बीमारी को 2-2 मिनट में ठीक करेगा। ये दवा का पहला बीमारी ऐसा होती है कि दांत में दर्द है, दांत में कीड़ा लग गया, दांत आजकल तो कान का दर्द हो जाता है, कान से खना रहा, कम सुनता है, कान आवाज करता है, तो ये दवा 10 दवा लेके कान का बाहर 5 कान को खोलेगा, कान का दर्द को ठीक करेगा, कान को हल्का करेगा। ले जा रहे बाजार मार्केट में अभी के दिखाई दे इस प्रकार का दर्द तो अभी प्रचार गाड़ी के साथ दवा लगा अभी ठीक करेगा। ये दवा को कान का बाहर लगाना है, अंदर डालने के लिए कंपनी मना करता है। यहाँ 1 किलो माथे का दर्द, माथा भारी भारी लग रहा है, लगा 2 मिनट में माथा को हल्का कर देगा, माथा को ठंडा कर देगा। अभी किसी भाई को माथा में दर्द लीजिए क्या
बचा कड़ा है नते को भाव चिका भाव पन्नी भरी ना पन्नी बन सकता है नहीं तो बेटी Banyak potlu kau benar. ini perek na gulay perek na perek